अच्छा, हमको सिखा रिया है। आज ब्रश लाया। मेरा भाई बहुत सामने रहा है। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। प्रेसिंग तो बहुत करता है। ब्लेसिंग। हाँ प्रेसिंग ब्लेसिंग। प्रेसिंग। तो तुमको इंग्लिश आती है? अभी तो मेरे डैड सो रहे हैं। अभी हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। हाँ अभी तो डैड सो रहे हैं। डैडी रोज 5 बजे उठते हैं, इसलिए बहुत नींद आती है डैडी को। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। और डैडी मेरे बहुत काम करते हैं, मम्मी भी इतना ही करती है। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। और मम्मी અહીંયા છે એટલે नहीं मम्मा અહીંયા છે એટલે નહીં. અને પાછળથી ડેડી રોજ चुप, बिल्कुल चुप। हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने की? आज ब्रश की अनबॉक्सिंग करे, वो सादा वाला नहीं, इलेक्ट्रिक बस, सिंपल वाला नहीं, इलेक्ट्रिक। कौन सी कंपनी? हमें हाथ घुमाना ही नहीं पड़ता। स्पिन ब्रश। कम मैं पैसे लूंगा, कंपनी का मैं नाम लूंगा तो। कोई तरीका है भीख मांगने का? पहले सब्सक्राइबर तो बढ़ा, बाद में मेरे तो बढ़े के ही। नजीक रहा। और देखते हैं कैसा चल रहा है। Okay, so let's see. और 2 मिनट Pro रुको, clean removes 90% more plague you. 2 मिनट। Let's see, it's और यहाँ पे ब्रश बताएंगे कैसा है, और लुक तो सही I am sorry, बाबू। तुम्हारा ही फायदा है। और देखते हैं कैसा है, और भैया का रिस्पॉन्स भी लेंगे, फीडबैक। ठीक है। और रिस्पॉन्स फीडबैक बहुत अच्छा नहीं है, अच्छा है। ये ब्रश जितना तो नहीं है, ठीक है। ये ब्रश बेस्ट है, ये मेरा वाला। What? Bro, what are you talking about, man? ये मेरा नया वाला है, इलेक्ट्रिक। इन दोनों में से मैं ये रेट करूँगा 5 में से 10 आउट ऑफ, नहीं 10 में से 10 आउट ऑफ 1 hour later. 8 9, और ये 10 आउट ऑफ 9 9.5, एंड ये 10 आउट ऑफ 8 or 7.5, I guess. But this is the best brush, just a regular best brush. ये अच्छा है, सबसे अच्छा है, इससे ज़्यादा ये बेटर है। और बाय। और बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय। Thank you so much for watching.